नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी टेक्निक या ट्रीटमेंट के बारे में बताऊंगा जिससे आपको इमीडिएटली रिलीफ मिलता है। जैसे कई लोगों को एलर्जी हो जाती है किसी चीज़ के सूंघने से या खाने से या पीने से, उन्हें इमीडिएटली क्या होता है, स्नीजिंग शुरू हो जाता है या छींक जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, छींक शुरू हो जाता है और रुकने का नाम नहीं लेता। 5 मिनट 10 मिनट नाक बहना शुरू हो जाता है। तो उसी स्नीजिंग को रुकने के लिए ये जो हमारे हाथों 10 उंगलियां हैं, ये जो टिप पॉइंट्स हैं, इसे कंटिन्यूसली आप दबाते रहिए। हर उंगली को दबाते रहिए, चाहे वो राइट हैंड हो लेफ्ट हैंड हो, दोनों हाथों की उंगलियों को जोर जोर से दबाते रहिए। तो दोस्तों, इमीडिएटली जो आपका स्नीजिंग और छींक होता है वो रुक जाता है। ये आजमाया हुआ फार्मूला है, मैंने खुद आजमाया है। आप इसे ट्राई करके मुझे बताइए, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।